दोस्तों, यह बौना आदमी होटल में बैठकर चिकन फ्राई खा रहा होता है। तभी होटल का वेटर आ जाती है और बौने के पानी पीने से पहले ही उसके गिलास में पानी डालने लगती है। तो यह बौना आदमी इसे मना करता है, लेकिन अब यह लड़की इसके मुंह में पानी डालने लगती है। तो यह बौना आदमी इसका जग छीन लेता है और जैसे ही फ्राई खाने जाता है तो यह लड़की इसके हाथ में पानी चढ़ाने लगती है। तो यह बौना आदमी इसे नोच कर फेंक देता है। तो यह लड़की चली जाती है। फिर यह बौना चुपके से पानी पीने की कोशिश करता है। तभी वह लड़की फिर से आ जाती है। तो यह बौना ग्लास नीचे रख देता है। यह फिर ग्लास उठाता है तो वह लड़की फिर से चली जाती है। तो फिर यह बौना पानी पीने जाता है तो यह लड़की फिर आ जाती है। तो ये बौना आगे क्या करेगा वह। अगर आप इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते हो आपको रास्ते में 500 का नोट मिलेगा, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में अपना नाम लिख दो। ये बौने आदमी अपने मुंह पर टेप साट लेता है।